नमस्कार जय जगन्नाथ बंधु माने। तो आज यूपीएस गुड़ा आसला तार प्रॉब्लम हो यार लाइट ऑन होनी। तो खोलिकी देखिए, प्रथमे देखिए चेक करें फास्ट स्विच। तो बेसिकली स्विच रे फॉल्ट थाए, स्विच चेंज करंतु डेफिनेटली ऑन हो जिवो। ठीक अच्छे। तो देखंतु कौन भाया प्रोसेस रे रिपेयर होजी, आपन चाहे घरे भी रिपेयर करि परिबे। जय जगन्नाथ।